हेलो दोस्तों, पिछले 2 दिनों से मैं बोल रहा हूँ कि यहाँ पर जो पोको X2 की प्राइस होगी ना इंडिया में, वो दोस्तों जो है 16,000 रुपये बेस वेरिएंट की रहेगी, 6 GB और 64 GB। लेकिन दोस्तों कुछ लोग सुनने को तैयार ही नहीं थे, बोल रहे थे भाई तेरे को कैसे पता, और भी बहुत सारे सवाल पूछ रहे थे। लेकिन दोस्तों आप तो कंफर्म हो गए ना, आप तो लॉन्च भी हो गए। तो मैं आपको बता दूं 16,000 रुपये के अंदर जो है हमें 6 GB और 64 GB वाला वेरियंट देखने को मिलेगा पोको X2 का। और दोस्तों एक जो होगा वो 17,000 रुपये का होगा, जो कि 128 GB स्टोरेज के साथ रहेगा। रैम जो है 6 GB ही देखने को मिलने वाली है। वही दोस्तों एक हायर वर्जन होगा जो कि 8 GB और 256 GB होगा। उसमें दोस्तों जो है हमें 20,000 रुपये प्राइस देखने को मिल जाएगी, यानी कि 19,999। लेकिन दोस्तों कुछ कार्ड का डिस्काउंट भी दिया गया है आईसीआईसी की तरफ से 1,000 रुपये का। लेकिन सबके पास आईसीआईसी कार्ड नहीं होगा, इसलिए जो है मैं प्राइस आपको रियल बता रहा हूँ। यानी कि दोस्तों जो प्राइस होने वाली, अगर आप नॉर्मल लोगे ना, जो शॉप पे जाके एमआई स्टोर पे या फिर जाके फ्लिपकार्ट से, आपके पास कोई भी कार्ड नहीं है, तो आपको जो है 6 GB और 64 GB वाला वर्जन जो है 16,000 रुपये को मिलेगा। ये मैंने 2 दिन पहले ही कंफर्म बता दिया था आपको। और अगर आपने वो वीडियो देखा तो दोस्तों सच सच बताना मेरी बात सच निकली या नहीं। वही दोस्तों मैं आपको बता दूं ये फोन बहुत ही जबरदस्त है, कुछ भी चेंजेस नहीं। रेडमी K30 है ना, वही उठाकर लेके आ गए हैं। लेकिन कोई बात नहीं दोस्तों, कम से कम आया तो है ना। लोग कब से वेट कर रहे थे रेडमी K30। लो दोस्तों, आपको क्या फर्क पड़ता है पोको के नाम से आए या रेडमी के नाम से, आ तो गया ना, है तो Xiaomi का ही सब ब्रांड ना। और दोस्तों इंडिपेंडेंट भले ही हो गया, लेकिन इंडिया में जो इनका सर्विस सेंटर वही रहेगा, कोई टेंशन लेने की बात नहीं है। और ये भी मुझे लगता है काफी ज्यादा धूम मचाएगा दोस्तों, क्योंकि इसमें जो सोनी का IMX 686 वाला दिया गया है, और इसमें जो 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट वाली डिस्प्ले ना, वो एक गेमर के लिए बहुत ही जबरदस्त है। और दोस्तों इसमें जो है 4500 mAh की बैटरी भी है साथ में, यानी कि 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ 4500 mAh की बैटरी है, जो कि बहुत ही अच्छा बैकअप देगी। वहीं दोस्तों अदर फीचर की बात करें तो वो सब आपको पता ही होगा, मैं वीडियो को लंबा नहीं करने वाला हूं। अब दोस्तों कुछ लोग पूछ रहे हैं कि इसकी सेल कब होगी, तो मैं आपको बता दूं पोको X2 फ्लिपकार्ट पर मिलने वाला है, जो कि आप सभी को पता ही होगा। और ये 11 फरवरी को 12 बजे इसकी फर्स्ट सेल होगी, जो कि दोस्तों जो है ओपन सेल रह सकती है, या फिर जो है क्या पता जो है लिमिटेड सेल होगी, वो तो आने के बाद ही पता चलेगा। मुझे नहीं लगता कि जो है ये लोग डायरेक्ट सेल में बेचेंगे या फिर जो है फ्लैश सेल में बेचेंगे, क्योंकि दोस्तों जो है बहुत सारे स्टॉक पड़े रहेंगे। इतने लेट आया है, कब लॉन्च हुआ था चाइना में आपको पता ही होगा, बहुत पहले लॉन्च हुआ था चाइना में, अब बहुत लेट आया है, वो भी पोको X2 नाम से। रीब्रांड भले ही हो, लेकिन दोस्तों टाइम काफ़ी लगा दिया। और अभी तो कॉम्पिटिटर भी बहुत ज़्यादा हो गए, X2 के भी लोग सोच लेंगे ये लेने से पहले। इसलिए दोस्तों जो है ओपन सेल में मिलेगा, बिंदास, कोई बात नहीं, ले सकते हैं आराम से। बहुत अच्छा है स्मार्टफोन है, मैं आपको पहले ही कह देता हूँ। अगर आपको गेमिंग के लिए और कैमरे के लिए फ़ोन लेना है तो इसको ले सकते हैं, नहीं तो ऑलराउंडर लेना है तो आप Realme X2 भी ले सकते हैं। कोई भी, दोनों में ज़्यादा कोई डिफरेंस नहीं है दोस्तों। ये जो है खास करके ज़्यादातर गेमिंग को फोकस करते हुए बनाए गए, यानी कि दोस्तों 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट देख लीजिए, या 4500 mAh की बैटरी देख लीजिए, या फिर जो है इसमें दोस्तों कैमरे भी काफ़ी ज़बरदस्त दिया गया है। आप इसे भी ले सकते हैं, वो भी कोई ऐसी दुश्मनी नहीं है मेरी कि Realme लो या ये लो, आपकी जो मर्जी है वो लीजिए। पर अगर आप कैमरा और गेमिंग के लिए लेना चाहते हैं तो ये ले सकते हैं। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताइए। अगर आपको वीडियो पसंद है तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर।